जा रही हूँ द्वारका मोड़ की फेमस बिरयानी खाने। तो आपको बताती हूँ कि द्वारका मोड़ में फेमस बिरयानी कहाँ मिलती है, चलो मेरे साथ। तो गाइज मैं यहाँ से निकल चुकी हूँ द्वारका मोड़ के लिए 20 रुपये का रिक्शा लेके। जो इनकी दुकान का नाम है वो श्यामा चिकन कॉर्नर है और वेज और नॉन वेज दोनों मिलता है इसके अंदर। और ये द्वारका मोड़ मेट्रो स्टेशन गेट नंबर 2 के बगल में ही है। अंदर से बड़ा नहीं था पर जो भी था ठीक था। यहाँ मैं चली गई थी हैंड वॉश करने क्योंकि हम कितनी दूर से आते हैं तो हमारा हाथ कहीं ना कहीं लगता है, इसलिए हैंड वॉश करना जरूरी है बिरयानी खाने से पहले। और मैं वेट करते करते मेरी आ गई थी बिरयानी। गाइस जस्ट लुक एट दिस, मसाले की स्मेल मुझे ऑलरेडी क्रेजी कर रही है।